एक हरे भरे जंगल में एक छोटा सा कछुआ रहता था। वह धीरे धीरे चलता और हमेशा शिकायत करता, काश मैं उड़ पाता। पास ही एक चिड़िया बैठी थी। उसने मुस्कुराते हुए कहा, हर किसी की अपनी खासियत होती है। मैं उड़ सकती हूँ लेकिन तैर नहीं सकती, और तुम पानी में तैरकर मजे कर सकते हो। कछुए ने सोचा और मुस्कुराया, सही कहा, मुझे वही करना चाहिए जिसमें मैं अच्छा हूँ। उस दिन से कछुआ कभी दुखी नहीं हुआ, बल्कि अपनी धीमी चाल और तैरने की ताकत पर गर्व करने लगा। सीख, हमें अपनी खूबियों को पहचान कर खुश रहना चाहिए। कहानी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले।